الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون صدق الله مولانا العلي العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا حبيبنا محمد وآله وأصحابه أجمعين علماء کرام سادات عزام اور میرے پیارے دوستو بزرگو بھائیو رب ذوالجلال کے لا تعداد احسان کہ جس نے اپنے فضل و کرم سے ہم ناچیز بندوں کو اس بابرکت محفل میں حاضری کی سعادت بخشی. ایک عالم ربانی اور شیخ روحانی مفتی اعظم کشمیر رحمت اللہ علیہ کے عرس پاک کی محفل اور بہت سارے علماء سادات اور متبرک شخصیتوں کے ہمیں اللہ تعالیٰ نے جلوے دکھائے, ان کی زیارت نصیب ہوئی, ان کے مواعظ حسنہ کو سنا, ان کی محفل میں جو چند گھڑیاں نصیب ہو گئیں یہ لمحے یہ ہماری زندگی کے یادگار لمحے ہیں. یہ رات ہماری نجات کا ذریعہ بننے والی رات ہے کہ آپ اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں, اللہ کا قرآن سن رہے ہیں اور علماء کا دیدار کر رہے ہیں. راتیں تو نیند میں بھی گزر جاتی ہیں, راتیں تو کچہریوں میں بھی یاروں کے ساتھ بھی بیت جاتی ہیں, لیکن وہ گھڑیاں کتنی قیمتی ہیں جو ذکر یار میں گزریں, جو محبوب کے ذکر میں گزریں, جو مدینے والے آقا اور اللہ کے اولیاء اور صلحاء کے ذکر میں گزریں, جو نیکی کا پیغام سننے میں جو لمحات گزرتے ہیں, یہ لمحات زندگی کے بڑے ہی قیمتی لمحات ہوا کرتے ہیں. میں سوچ رہا ہوں آپ بہت تھکے ہوئے مجھے لگ رہے ہیں, لیکن یہ تھکا ہوا بیٹھنا نہیں چاہیے, ذرا تر و تازہ ہو کر بیٹھیں, دل کے دفتر کھول کر بیٹھیں تاکہ کچھ بات اندر داخل ہو سکے. دیکھیں نا, جب بارش برستی ہے تو بندہ اپنا برتن سیدھا رکھتا ہے تو اس میں بارش کے قطرے پڑتے ہیں, اگر برتن الٹا ہوگا تو اس میں کوئی بھی قطرہ کوئی بوند داخل نہیں ہو سکتی. یہ علماء کے جو بیانات ہوتے ہیں نا, یہ قرآن, یہ حدیث, یہ اللہ والوں کے تذکرے, یہ اللہ کی رحمت کی بارش برستی ہے. لیکن ان سے وہ دل مستفید ہوتے ہیں جو دل کھلے ہوتے ہیں, اور پھر دل کو
بغض سے، کینہ سے، عداوت سے، اعتراضات سے خالی کر کے جب بندہ بیٹھتا ہے تب جا کے کوئی چیز حاصل ہوتی ہے۔ میری طرف توجہ کریں، ذرا بیدار ہو جائیں، دیکھیں۔ بارش ہوتی ہے نا، بارش وہی قطرے بارش کے جب وہ سیب کے منہ میں پڑتے ہیں، وہ سیب دیکھی ہے نا جس میں موتی بنتے ہیں، وہ جو سمندر کے اندر سیب ہوتی ہے، جب بارش ہوتی ہے تو وہ سیب باہر آ جاتی ہے اور اپنا منہ کھول لیتی ہے، پھر چند قطرے بارش کے اس میں داخل ہو جائیں تو وہ اپنا منہ بند کر لیتی ہے۔ وہ کھارا پانی، وہ سمندر کا کڑوا پانی اور بارش کا میٹھا پانی، وہ سارا سمندر کھاری پانی سے بھرا ہوا ہے، لیکن چند قطرے میٹھے پانی کے جب سیپ اپنے سینے میں سما لیتی ہے، اس کی حفاظت کرتی ہے، کھاری پانی سے ان قطروں کی حفاظت کرتی ہے، تو وہ اندر جا کے ہیرے اور موتی بن جاتے ہیں۔ یہ دنیا کھارے پانی سے بھری ہوئی ہے بھائیو، یہ ان محافل میں جب آپ بیٹھتے ہیں اور اللہ والوں کی باتیں سنتے ہیں، تو قرآن سنتے ہیں، حدیث سنتے ہیں، تو یہ رحمت کی میٹھی بوندیں ہیں جو آپ کے قلب میں داخل ہوتی ہیں۔ جیے نورانی، سبحان اللہ۔ عزیزان گرامی، دیکھیں وہ قطرے جو سیب کے اندر داخل ہوئے وہ موتی بن گئے، اور پتہ ہے یہ سانپ جو ہوتا ہے نا، سانپ جو ڈستا ہے جس میں زہر ہوتا ہے، یہ سانپ بھی جب بارش ہوتی ہے تو سانپ بھی اپنا منہ کھول کے اوپر کرتا ہے۔ یہ قطرے جب سانپ کے منہ میں داخل ہوتے ہیں تو زہر بن جاتے ہیں، سیب کے منہ میں قطرے جاتے ہیں تو موتی بن جاتے ہیں۔ تو ایسی محافل میں آنے والے لوگ، کچھ لوگ ہوتے ہیں جو نانگ کی طرف پھن نکال کے بیٹھتے ہیں، وہ معترض بن کر آتے ہیں، اعتراض کرنے کے لیے آتے ہیں، نکتہ چین بن کر آتے ہیں، دیکھیں یار کیا کہہ رہے ہیں، اتنے علماء آئے، امام نورانی کے شہزادے آئے، حضرت امام نورانی کا عرس ہو رہا ہے، دیکھیں کیا کہتے ہیں، وہ دیکھنے کے لیے، نکتہ چینی کے لیے آتے ہیں، ان کی مثال سانپ کی طرح ہوتی ہے، اور جو محبت پت والے ہیں ان کی مثال سیب کی مانند ہوتی ہے۔ عزیزان گرامی، پھر یہی بارش جب اچھی زمین پر پڑتی ہے تو اس میں سے جڑی بوٹیاں پیدا ہوتی ہیں، گلاب کے پھول پیدا ہوتے ہیں، چمبیلی اور رابیل کے پھول پیدا ہوتے ہیں، اور یہی بارش جب گندی زمین، کالی زمین پر پڑتی ہے تو اس میں کانٹے اگتے ہیں۔ اب بارش کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا، بارش تو وہی ہے، بارش کے قطرے وہی ہیں، زمین کا فرق ہوتا ہے۔ مجلس میں آنے والے، قرآن سننے والے، پیغام سننے والے، پیغام تو وہی ہوتا ہے لیکن دل کا فرق ہوتا ہے۔ کچھ تو یہ قرآن سنتے ہیں، حدیث سنتے ہیں، ان کے دلوں میں اللہ اور اس کے حبیب کی محبت کے پھول پیدا ہوتے ہیں، اور کچھ کوئی بدبخت ایسے بھی ہوتے ہیں جن کے دلوں میں کانٹے اگتے ہیں، جن کے دلوں میں وہ جھاڑیاں پیدا ہوتی ہیں، جنگل پیدا ہوتا ہے، اور کن کے دلوں میں پھول پیدا ہوتے ہیں۔ عزیزان گرامی، یہ آپ اپنا اصول بنا لیں،
उसूल बना ले, जब भी किसी महफिल में जाए तो दिल को सीधा करके बैठे और अकीदत के साथ बैठे, मोहब्बत के साथ बैठे, और एतराज वाली वो ऐनक उतार कर बैठे, फिर देखें कुछ मिलेगा, खाली नहीं लौटेंगे। आप 12:30 हो रहे हैं, 12:45 हो रहा है, आप जाग भी रहे हैं और कुछ हासिल भी न कर जाएं तो कितनी बड़े अफसोस की बात है। नींद को भी छोड़ा, बिस्तर को भी छोड़ा, महफिल में भी बैठे और कुछ हासिल भी नहीं किया तो फिर ये बड़े अफसोस की बात होती है। बस बात ये है कि महफिल में बैठे, दिल को मोहब्बत का बर्तन सीधा करके बैठे, फिर देखें ऐसी महाफिल से आप खाली नहीं लौटेंगे, रहमत के दरिया भर कर जाएंगे। और जब किसी अल्लाह वाले की बात हो, जब किसी अल्लाह के प्यारे की बात हो, जब अल्लाह वालों की बात हो, तो उस वक्त एतराज न हो, उस वक्त इनकार न हो, लेकिन अल्लाह वालों से मोहब्बत होनी चाहिए। बोलो क्या होनी चाहिए? अकीदत होनी चाहिए। फिर वो इमाम नूरानी का नाम हो, वो मुफ्ती आजम कश्मीर का नाम हो, वो किसी भी अल्लाह वाले का नाम हो, मोहब्बत और अकीदत रखनी चाहिए तो कुछ न कुछ हासिल जरूर होगा। मैं आपको एक हदीस सुनाने लगा हूं। ये हदीस है इमाम तेलमी मुस्नदुल फिरदौस में हजरत अनस बिन मालिक से मरवी हदीस है। मेरे आका ने फरमाया, अक्सरु मिनल मारिफ मिनल मुमिनीन फइन लिकुल मुमिनिन शफाअतन इंदल्लाह यौमल कियामा। मेरे आका फरमाते हैं कि जितने भी मोमिन बंदे हैं उनसे अपनी जान पहचान पैदा करो, उनसे अपना तारुफ की कराया करो, उनको बताओ कि मैं कौन हूं, तारुफ पैदा करो, मोमिनीन के साथ यारी रखो, मोमिनों के साथ ताल्लुक पैदा करो, मोमिनों के साथ उठना बैठना हो, मोमिनों के साथ अल्लाह वालों के साथ, क्योंकि हर मोमिन कयामत वाले दिन अल्लाह के हुजूर में शफाअत करेगा। فإن لكل مؤمن شفاعة عند الله يوم القيامة। हर मोमिन कयामत वाले दिन अल्लाह की बारगाह में शफाअत करेगा। मसलन आपके मस्जिद के इमाम हैं, अल्लाह के साले बंदे हैं, आलिम हैं, आप उनसे मोहब्बत रखें, उनसे अच्छा वर्ताव रखें, उनसे उठना बैठना आपका अच्छे अंदाज में हो, तो कयामत के दिन ये आपका इमाम, ये मोमिन बंदा अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा, मेरे मौला ये वो बंदा है जो जुमा मेरे पीछे पढ़ा करता था, मेरे मौला मैं जब दर्स दिया करता था तो ये बंदा मेरे दर्स में बैठा करता था, मेरे मौला मैं इसकी सिफारिश करता हूँ। रब्बे जुल जलाल फरमाएंगे कि ए मोमिन बंदे, जिसकी तू सिफारिश करता है तेरी सिफारिश आज मैं रद्द नहीं करूंगा, जिनको तू पहचानता है उसको अपने साथ जन्नत में लेता जा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और सुनिए, मेरे आका फरमाते हैं कि कयामत का दिन होगा, ये जो अजान देने वाले हैं, अजान देने वाले जिसको कहते हैं मुअज्जिन, बोलो ये मुअज्जिन है ना, तुम कहते हो ये मुल्ला है, ये अजान देने वाला मुल्ला है, मेरे आका ने फरमाया ये मुअज्जिन जब उठेगा ना, इसका गर्दन सबसे ऊंचा होगा, ऊंची गर्दन वाला पूरे महशर के मैदान में ये ऊंचा नजर आएगा। लोग पूछेंगे कि ये कौन है, ये सबसे ऊंचा नजर आने वाला कौन है,
कहा जाएगा कि अजान देने वाला मुअज्जिन है। फिर मेरे आका फरमाते हैं कि वो मुअज्जिन जब अल्लाह के हुजूर में सामने आएगा, रब्बे कायनात फरमाएंगे कि ए मुअज्जिन बोल क्या चाहता है। वो अर्ज करेगा, मेरे मौला मैं मदीना मस्जिद में जब अजान पढ़ता था ना, ये फुला बंदा है सबसे पहले आता था, ये फुला मेरा मुक्तदी मेरा जमाती मेरी मस्जिद में मेरी अजान सुन के ये मस्जिद में आता था। मेरे आका फरमाते हैं ये मुअज्जिन लोग अल्लाह की बारगाह में शफाअत करेंगे और जिनकी ये सिफारिश करेंगे अल्लाह उनको बख्श कर जन्नत का हकदार बना देगा। ये इमाम सिफारिश करेगा, ये मुअज्जिन सिफारिश करेगा और ये मस्जिद भी शफाअत करेगी। बोलो यौमैज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, कयामत के दिन ये धरती ये जमीन भी अपनी खबरें बयान करेगी। जिस जमीन पर मस्जिद में जहां पर तुम सजदा करते हो, ये सजदे वाली जगह कयामत के दिन अर्ज करेगी, मेरे मौला ये वो बंदा है जिसने मुझ पर सर झुकाकर अपनी पेशानी अपना नाक खाक आलूद किया था, मुझ पर अल्लाह के हुजूर में सजदा किया था। रब्बे कायनात फरमाएंगे कि धरती तू गवाही देती जा, मैं उनकी बख्शिश करता जाऊंगा। क्या समझते हैं आप जो मजलिस में बैठे हैं ना, ये जो मजलिस में चंद घड़ियां बैठे हैं, ये मस्जिद कयामत के दिन गवाही देगी कि मेरे मौला ये 1 बजे तक रात में जाग रहा था, तेरा कुरान सुनने बैठा था। और देखें ईदगाह पे जाते हैं ना ईद नमाज पढ़ने के लिए, तो हुक्म ये है कि आओ एक रास्ते से जाओ दूसरे रास्ते से। क्यों रास्ता बदली करो, अगर मुमकिन है तुम्हारे घर तक 2 रास्ते हैं ईदगाह के लिए, तो आओ एक रास्ते से जाओ दूसरे रास्ते से, ये रास्ता भी गवाही देगा वो रास्ता भी गवाही देगा। फिर अल्लाह अगर हम सबकी हाजिरी मदीना मुनव्वरा कर दे, अगर मस्जिद नबवी में और खुसूसन वो जगह है जो माँ बहन बेटी व मिंबरी रोद तुम मिर्यादिल जन्ना, मेरे घर और मेरी मस्जिद के दरमियान मेरे मिंबर के दरमियान जो जमीन का टुकड़ा है, ये जन्नत के बागों में से एक बागीचा है। ये धरती ये मस्जिद नबवी का ये टुकड़ा, ये धरती दुनिया की नहीं, ये जन्नत की जमीन है। जब कयामत का दिन होगा फरिश्ते इसको उठाएंगे और जन्नत में ले जाएंगे, तो ये जमीन अर्ज करेगी मेरे मौला जिन्होंने मुझ पर नमाजें पढ़ी, मुझ पर बैठकर दुरूद और सलाम पढ़ा, मुझ पर बैठकर कुरान की तिलावत की, मेरे मौला मैं उनकी सिफारिश करने लगी। रब्बे कायनात फरमाएंगे कि ए मदीने की जमीन, ए मदीने की मस्जिद नबवी की जमीन, जिनकी सिफारिश तू करती है मैं तेरी सिफारिश रद्द नहीं करूंगा। मदीने के खिते खुदा तुझको रखे, मदीने के खिते खुदा तुझको रखे, गरीबों फकीरों के ठहराने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे। हरम की जमीन और कदम रख के चलना, हरम की जमीन और
कदम रखे के चलना, अरे सर का मौका है ओ जाओ जाने वाले, अरे सर का मौका है ओ जाने चमक तुझसे बातें, चमक तुझसे मेरा दिल भी चमका दे दे दे, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, मेरे चश्मे आलम से छुप जा जाने वाले, मेरे चश्मे आलम से छुप जा जाने वाले, चमक तुझसे पाते, चमक तुझसे पाते, सुभान अल्लाह। लोग कहते हैं ये उर्स क्यों मनाते हो, अल्लाह वालों के दरबारों पे क्यों जाते हो, कहते नहीं कहते। सुनो, मेरे आका ने फरमाया कि जिनके दरों पर तुम जाते हो ये दर भी गवाही देंगे, दर वाले भी गवाही देंगे, ये रास्ते भी गवाही देंगे, ये सरजमीं भी गवाही देगी, और ये अल्लाह वाले जिनको तुम मुर्दा समझ रहे हो ये मुर्दे नहीं, ये जिंदा है। तुम समझते हो कि ये मिट्टी के ढेर हैं, तुम समझते हो ये चादरों में लपटे, ये संगे मरमर की मजारे बनी है, नहीं नहीं, ये अल्लाह वाले अपनी मजारों में जिंदा है। तुम सलाम करते हो, सलाम सुनते हैं जवाब देते, और फिर ये अपने दर पे आने वालों की सिफारिश भी करेंगे। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलल्लाह, इमाम तबरानी तमाजम कबीर में और अल्लामा हिंदी कंसुल उम्माल में रिवायत लाते हैं, हुजूर के सहाबी हैं हजरत अबू उमामा रदी अल्लाह ताला अन्हु, वो कहते हैं कि काल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने अपने कानों से सुना मेरे नबी ने फरमाया, किसने फरमाया बोलो, जिस नबी का कलमा पढ़ते हो, जिस नबी पर ईमान लाए हो उस नबी का फरमान भी सुनो, मेरे आका ने फरमाया यदखुलुल जन्नत बिशफाअत रजुलिन मिन उम्मती अक्सर मिन अदद उदर, मेरी उम्मत का एक बंदा उठेगा, बोलो मेरी उम्मत का उठेगा और इतने बंदों को छुड़ाएगा, इतने बंदों की सिफारिश करेगा कि जितने कपिला मुदर के बंदे भाई देखें, कराची में जैसा राजपूत कौम है, मुहाजिर एक कम्युनिटी है, जिस तरह कबाइल है इस तरह अरब का एक कबीला है मुदर, जिसकी
पॉपुलेशन बहुत ज्यादा थी, जिसकी आदमशुमारी बहुत ज्यादा थी। मेरे आका ने ये मिसाल दी कि जितने मुदर कबीले के इंसान हैं, मेरी उम्मत का एक बंदा उठेगा, मुदर कबीले जितने लोगों को छुड़वा के जन्नत में ले जाएगा। बोलो, अगर एक वली, एक अल्लाह का वली हजारों लाखों बंदों को छुड़ाएगा। और मेरे आका ने फरमाया कि अक्सर मिन अदद मुदर व यशफा रजुल फी अहल बैतिही व यशफा अला कद्र अमली। कोई बंदा उठेगा अपने घर वालों को छुड़ाएगा, कोई अपने अड़ोस पड़ोस वालों को छुड़ाएगा। जिसके जितने आमाल ज्यादा होंगे वो उतने बंदों की सिफारिश करेगा, उनकी शफात कबूल होगी, उनको छुड़वा के जन्नत में ले जाएगा। बेकदर अमल ही, जिसके जितने आमाल होंगे वो उतने बंदों को छुड़ाएगा। फिर वो वली जिसने 40 साल तक इशा के नमाज वजू से फजर की नमाज पढ़ी, आप समझ तो गए होंगे। बोलो कौन सा सुन्नी है जो बगदाद वाले गौसे आजम को नहीं जानता, जिन्होंने 40 साल तक इशा के वजू से फजर की नमाज अदा की, पूरी रात इबादत में, नवाफिल में, अज़कार में, इबादत और ज़ुहद में बसर कर दी। जब इतने आमाल वाले आएंगे तो पता है कितनों को छुड़ाएंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और मेरे आका फरमाते हैं, सुनिए लोगों, कराची वालों सुनो, मेरे आका ने फरमाया कि यशफा उस्मान इब्न अफ्फान रज़ियल्लाहु अन्हु यौम अल क़ियामत बिमिस्ल रबियत व मुदर। जब मेरा उस्मान उठेगा, उस्मान गनी तीसरा खलीफा मेरे नबी का, मेरे आका ने फरमाया जब उस्मान गनी उठेगा तो रबिया और मुदर दोनों कबीलों की जितनी आप आदम शुमारी है, इतने लोगों को उस्मान गनी छुड़ा कर जन्नत में ले जाएगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका ने फरमाया कि मेरी उम्मत के वली जब आएंगे तो सबसे पहले सिफारिश कौन करेगा? अब थक गए हैं? मैं आसानी से जान छोड़ने वाला नहीं हूं आपकी, मैं आसानी से जान नहीं छोड़ूंगा आपकी, कुछ ना कुछ सिखा के जाना है आपको। सुभान अल्लाह। मुस्नदुल बजार में, मजमू जवायद में हजरत उस्मान बिन अफ्फान रजी अल्लाह ताला से मरवी हदीस है, मेरे आका ने फरमाया अव्वल मन यशफा यौम अल क़ियामत अल अंबिया सुम्म शुहदा सुम्म अल मुअज़्ज़िनून। सबसे पहले नबी सिफारिश करेंगे, पैगंबर आएंगे अपनी उम्मतों के लिए, अपने गुलामों के लिए पहली सिफारिश नबियों की होगी, और दूसरे नंबर पर शुहदा शहीद शफात करेंगे, और तीसरे नंबर पर सुम्मल मुअज़्ज़िनून, फिर अजान पढ़ने वाले ये मुअज़्ज़िन लोग आएंगे। तीसरे नंबर पर मुअज़्ज़िनों की सिफारिश होगी जिसको अल्लाह ताला कबूल फरमाएगा। और दूसरी रिवायत में है यशफा यौमल क़ियामत सलासा, मेरी उम्मत में, सुनो सुनो ए मेरे कलमा पढ़ने वालों, कयामत के दिन मेरे गुलामों सुनो, कयामत के दिन 3 किस्म के लोग अल्लाह की बारगाह में सिफारिश करेंगे। सबसे पहले अल अंबिया सुम्मल उलमा,
पहले अंबियाए किराम सिफारिश करेंगे, फिर उलमाए रब्बानीयीन आएंगे, फिर हजरत इमाम नूरानी जैसे रब्बानी उलमा आएंगे, फिर हजरत किबला मुफ्ती मुफ्ती आजम कश्मीर जैसे रब्बानी आलम आएंगे। रब्बे जुलजलाल की बारगाह में वो आलम सिफारिश करेंगे अपने शागिर्दों की, अपने तुलबा की, अपने मदरसे मस्जिद की खिदमत करने वालों की। देखें देखें ये मस्जिद यूं ही तो नहीं बनी ना, ये मुफ्ती आजम रहमतुल्लाह अलैह की ये मस्जिद, ये मजार, ये मदरसा यूं ही तो फरिश्तों ने नहीं बनाया, आप में से किसी ने बनाया है। आपने चंदा दिया, आपने खिदमत की, आपने मदरसा चलाया, तो कयामत के दिन ये उलमा उठेंगे, अर्ज करेंगे मेरे मौला ये वो लोग हैं जो हमारी खिदमतें किया करते थे, हमारी मसाजिद और मदारिस की तामीर और उसके चलाने में ये हमारे मुआविन हुआ करते थे। रब्बे कायनात की बारगाह में अर्ज करेंगे मेरे मौला हमारी सिफारिश कबूल कर दे। फिर पता है रब्बे कायनात क्या फरमाएंगे इन उलमा को? रब्बे जुलजलाल फरमाएंगे के आलमो ये महशर का मैदान है, देखो जिनको तुम पहचानते हो, जिनको तुम जानते हो, खुजू मन अरिफ्तुम उदखुलू इलल जन्ना, जिन जिनको पहचानते हो उनके बाहों से पकड़ो, उनको अपने साथ जन्नत में ले जाओ। अजीजाने मोहतरम, फिर ये रब्बानी उलमा, ये हक्कानी उलमा, ये रूहानी उलमा कयामत के दिन सिफारिश करेंगे। मेरे आका ने फरमाया सुम्मल उलमा सुम्मल शुहदा, उलमा सिफारिश करेंगे फिर शहीद भी सिफारिश करेंगे, और इनकी सिफारिश अल्लाह के बारगाह में मकबूल और मंजूर होगी। इनकी सिफारिश को अल्लाह ताला कभी भी रद्द नहीं करेगा। और मेरे आका ने फरमाया कि ऐसे होगा कि 70,000 आदमी मेरे उम्मत के बगैर हिसाब किताब के जन्नत में जाएंगे। कितने कितने बोलो? 70,000। तो मैंने अर्ज की मेरे मौला ये 70,000 तो थोड़े हैं, मेरी उम्मत बहुत ज्यादा है। रब्बे जुलजलाल ने फरमाया कि मेरे हबीब तेरी उम्मत के ये जो 70,000 होंगे ना, इनमें से हर एक के साथ फिर 70,000। मैंने अर्ज की मेरे मौला अभी और भी बढ़ा दीजिए। रब्बे जुलजलाल ने फरमाया कि ये जो 70,000 दूसरे दर्जे पर, उनमें से हर एक के साथ 70,000, फिर वो जो 70,000 होंगे उनमें से हर एक के साथ 10,000 को छोड़ दूंगा बगैर हिसाब। फिर जब ये जन्नत में जाएंगे ना, तो ये कतार बनाएंगे, ये हाथ हाथ में मिलाएंगे, इसका पहला कतार का पहला तब तक जन्नत में नहीं पहुंचेगा जब तक आखिरी बंदा जन्नत में नहीं जाएगा। ये कैसा मंजर होगा, ये कैसा मंजर होगा, ये हुजूर के उम्मत के औलिया सुलहा जब अपने गुलामों को हाथ हाथ में मिलाएंगे। जरा तवज्जो मेरी तरफ करें, एक काम की हदीस सुनाने लगा हूं। मेरे आका ने फरमाया, हुजूर की हदीस है, सरवर आलम ने फरमाया, मुस्नद अहमद बिन हंबल में ये हदीस मौजूद है। मेरे आका ने फरमाया कि कयाम दुनिया में अल्लाह तबारक व ताला जल्ल शानों की 100 रहमतें हैं। कितनी रहमतें हैं? अल्लाह की 100 रहमतें हैं। उन 100 रहमतों में से सिर्फ एक रहमत अल्लाह ताला ने दुनिया में नाजिल की है। कुल रहमतें कितनी है?
100 उनमें से सिर्फ एक रहमत अल्लाह ताला ने दुनिया में नाजिल की है। ये जो दुनिया में मोहब्बतें हैं वो एक रहमत का सिला है। माँ अपने बच्चों से मोहब्बत करती है, हत्ता के फाड़ने वाले जानवर दरिंदे वो भी अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं। ये उस एक रहमत का रंग है। जो दुनिया में ताल्लुकात जुड़े हैं, इश्क है, महबूबियत, माशूकियत है, वो एक रहमत का रंग है। बाकी 99 रहमतें अल्लाह ताला ने अपने पास छुपा रखी है। 100 रहमतों में से सिर्फ एक रहमत है जो दुनिया में नाजिल की है, जिसका रंग तुम दुनिया में देख रहे हो। अब जब कयामत का दिन होगा तो एक ये रहमत जो यहां नाजिल की है और 99 रहमतें जो उसकी कुदरत के खजाने में मख्फी और मस्तूर हैं, उनको मिलाएगा, 100 रहमतें मुकम्मल होंगी। वो अपने औलिया, अपने मुकर्रबाने बारगाह बंदों के हवाले करेगा और फरमाएगा कि जाओ मेरे बंदों में जाकर बांटो मेरी रहमत। आप समझे नहीं समझे, ये 100 रहमतें अल्लाह ताला अपने वलियों, अपने मुकर्रबाने बारगाह बंदों के हवाले करेगा, जाओ मेरी रहमतें मेरे बंदू में से जिन में चाहो उनमें जाकर बांटो। फिर जब ये औलिया आएंगे ना 100 रहमतें रब की लेकर, तो उनकी सिफारिश करेंगे जो अल्लाह वालों को मानने वाले, उनसे मोहब्बत रखने वाले हैं, उनसे अकीदतें रखने वाले हैं, और जो मेरे आका से मोहब्बत जोड़ने वाले हैं, ये 100 रहमतों में से हिस्सा उन खुश नसीबों को मिलेगा। तो क्या आप भी चाहते हैं कि इन रहमतों में से आपको भी हिस्सा मिले? कौन है जो इस रहमत को का खरीदार बनने वाला है? अगर ये रहमतें चाहिए तो आपको अल्लाह के प्यारों का दर पकड़ना पड़ेगा, उनकी मोहब्बत सीनों में रखनी पड़ेगी। कयामत के दिन अगर नजात चाहते हो, अगर तुम जन्नत चाहते हो, तो रसूलुल्लाह से मोहब्बत रखो और औलिया अल्लाह से मोहब्बत रखो, अल्लाह के प्यारों से मोहब्बत रखो, कि ये मोहब्बत वो मोहब्बत है कि अल मरव मा मन अहब, बंदा उसके साथ होगा जिसकी जिससे मोहब्बत होगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी आएंगे जी, जब हजरत अब्दुल्ला शाह साहबी आएंगे, तो रब्बे कायनात फरमाएंगे कि मेरे प्यारे वली, ये महशर का मैदान है, देखो जो भी तुमसे मोहब्बत रखने वाले थे उनको अपने साथ मिलाओ और जन्नत में ले जाओ। अल्लाह या रसूल अल्लाह, सुनिए सही बुखारी की हदीस सुनाता हूं। लोग कहते हैं कि तुम लोगों को वलियों के पीछे लगा रहे हो, तुम अल्लाह से लोगों को दूर कर रहे हो। अरे ये अल्लाह वाला कहते ही उसे है कि जिससे मोहब्बत जुड़ जाए तो अल्लाह मिल जाता है। जिसकी मोहब्बत से अल्लाह से दूरी हो उसको हम अल्लाह वाला समझते ही नहीं, हम अल्लाह वाला कहते ही उसको है जो अल्लाह से मिलाने वाला हो। अल्लाह वाला भाई कहते हैं ना, ये MQM वाला, ये पीपी वाला, ये नून लीग वाला, हम कहते हैं अल्लाह वाला जी। अगर तुम्हारा ताल्लुक MQM से है ना तो 90 ले जाएगा ना, अगर अल्लाह वाले से मोहब्बत है तो गुंबद खदरा ले जाएगा। अगर तुम्हारी मोहब्बत पीपी वाले से है तो अपने मरकज पे ले जाएगा, अगर अल्लाह वाले से मोहब्बत है तो उनका
उनका मरकज तो मदीना है, गुंबद खतरा है, उनका मोहब्बत तो बैतुल्लाह है। सुनिए सही बुखारी की हदीस है, मेरे आका की खिदमत में दरबार लगी है मेरे नबी। हाय हाय हाय, वो महफिल कैसी होगी, वो दरबार कैसी होगी। जब सहाबा बैठते हैं तो गर्दन नहीं हिलाते, कतेरे अला रूसिम, जैसे उनके सरों पर परिंदे बैठे हों, गर्दन नहीं हिलाते थे परिंदा उड़ न जाए, इतने मुअद्दब होकर मेरे आका की बारगाह में बैठते थे। सहाबा की नजरें रुखे मुस्तफा पर, मुलाकात हबीब सदी ईद हो गई, साडा हज अकबरी तेरी दीद हो गई, तेरी सूरत जो तकी ते मोहब्बत हो गई पक्की, जन्नत वास्ते पक्की ए रसीद हो गई, मुलाकात हबीब सादी साडा हज अकबरी। हुजूर की दरबार लगी है, सहाबा मुअद्दब होकर मेरे आका की बारगाह में बैठे हैं, अचानक एक बंदा आया, अर्ज करने लगा या रसूल अल्लाह, कुर्बान जाऊं, मेरे जहन में एक बात खुटक रही है, उसका जवाब मुझे आप ही दे सकते हैं। मेरे आका ने फरमाया, पूछो, क्या बात पूछना चाहते हो। अर्ज किया, रसूल अल्लाह, मा तकूल लिरजुल अहब्ब कौमन वलम यलहक बिहिम। या रसूल अल्लाह, आप उन बंदों के बारे में क्या फरमाते हैं जिसने जिन्होंने किसी से मोहब्बत रखी लेकिन मुलाकात न हो सकी। सुना कि इमाम नूरानी कोई अल्लाह वाला था, इमाम शाह अहमद नूरानी कोई मुस्तफा का सिपाही था, दीन का खिदमतगार था, पूरी जिंदगी हुजूर के दीन की खिदमत की, तारीफ सुनी, मोहब्बत पैदा हो गई, वलम यलहक बिहिम, दीदार न हो सका। सुना था कि बगदाद में पीरों के पीर गुजरे हैं, सुना था जुनैद बगदादी गुजरे हैं, सुना था श्री शक्ति गुजरे हैं, सुना था कि मुइनुद्दीन अजमेरी गुजरे हैं, सुना था लाहौर में दाता गुजरे हैं, ख्वाजा गुजरे, वलम यलहक बिहिम, दीदार न हो सका, मुलाकात न हो सकी, मजलिस में बैठ न सका, गायबाना मोहब्बत रखी। या रसूल अल्लाह, हमें बताइए इस बंदे का क्या होगा। मेरे आका ने फरमाया कि पूछने वालों सुनो, कयामत के दिन इस मोहब्बत रखने वाले को अल्लाह ताला उससे मिलाएगा जिससे इसने मोहब्बत रखी है। सुभान अल्लाह, जिनकी पंज तन पाक से मोहब्बत इधर हाथ खड़ा करे। सुभान अल्लाह, जिनकी चारों से मोहब्बत है, जो हुजूर के हर असहाबी से मोहब्बत रखने वाले, जो हर वली से प्यार रखने वाले। सुनिए, हमारे इतने आमाल नहीं, हमारी औकात नहीं, लेकिन मेरे आका ने खुशखबरी सुना दी है, बस एक काम करना है, एक क्या, अहब्बक उमिन, मोहब्बत रखना, दिल में मोहब्बत रखना, अल्लाह वालों से मोहब्बत रखना। मेरे आका ने फरमाया, अल मरौ मा मन अहब्ब, कयामत के दिन उससे साथ होगा, उसके साथ होगा बंदा जिससे जिसकी मोहब्बत होती है। तो इंशाअल्लाह हम सुन्नियों के बेड़े पार हैं,
बोलो। आमाल में हम जरूर खोटे हैं, इतनी इबादतें हम में नहीं है, लेकिन हमें फख्र है कि हम सुन्नी हैं, हम अल्लाह वालों से मोहब्बत रखने वाले हैं। हमारा ये एजाज है, कोई दस्तगीर के शान का मुनकर, कोई तीन को मानता है चौथे को नहीं मानता, कोई अहले बैत को मानता है सहाबा से फर्ज रखता है, कोई सहाबा का सिपाह कहलाता है, अहले बैत की मोहब्बत से दिल खाली है, लेकिन ये सुन्नी है जो हर ज़ात मुकद्दसा से मोहब्बत रखने वाली है। जी तो ये खुशखबरी है सही बुखारी में, सही मुस्लिम में, सुनन अबू दाऊद में, सुनन इब्ने माजा में, मुस्नद अहमद बिन हंबल में, सारी कुतुब हदीस में ये रिवायत मौजूद है। मेरे आका ने फरमाया कि अल मरअ मा मन अहब्बा, कयामत के दिन तुम उसके साथ होगे जिससे मोहब्बत रखे बैठे। अनस बिन मालिक फरमाते हैं कि जब हमने हुजूर से ये बात सुनी तो जिंदगी में कभी इतनी खुशी नहीं हुई जितनी उस दिन खुशी हुई थी जिस दिन मेरे आका ने ये खुशखबरी बता दी कि अल मरअ मा मन अहब्ब, जिसकी जिससे मोहब्बत होगी वो उसके साथ होगा कयामत के दिन। तो हजरत अनस फरमाते हैं कि मैं अबू बकर से मोहब्बत रखता हूँ, मैं उमर से मोहब्बत रखता हूँ, चाहे मेरे आमाल अबू बकर जैसे नहीं, मेरे आमाल उमर जैसे नहीं, मेरी इबादतें उस्माने गनी जैसी नहीं, लेकिन मोहब्बत जरूर है। बोलो, हमारी इमाम नूरानी से मोहब्बत है। बोलो, हमारी जमी औलिया नक्शबंदी कादरी चिश्ती सोरवर्दी शाजली रफाई कलंदरी तैमूरी हर वली से हमारी, बोलो। तो ये खुशखबरी है, ये मोहब्बत ही है जो आप अभी तक बैठे हैं ना, ये मुफ्ती आजम कश्मीर की मोहब्बत है ना, उनके उर्स की महफिल है, इस मोहब्बत में ही तो बैठे हो इंशाअल्लाह। इस मोहब्बत के सिले में अल्लाह ताला दुनिया आखिरत में बेड़े पार कर देगा। अल्लाह ताला मेरी हाजिरी आप सबकी हाजिरी अपने बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए, हम सबको।